मेरा नाम है दर्शन सिंह और आपका फार्मिंग लीडर चैनल पे वेलकम करता हूं। किसान वीरों, जो मैंने ये वीडियो बनाई थी कल, इसका मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। आपने बहुत सारा सपोर्ट किया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। किसान वीरों, डेयरी फार्मिंग में सबसे कोई ज़रूरी चीज़ जो कि मायने रखती है वो आपके पशु। अगर आपने पशु लेने में कोई गलती कर दी है, उसका हर्जाना आपको बहुत लंबे समय तक भुगतना पड़ सकता है। आज की वीडियो इसी के लिए है। अगर आपने आज की वीडियो ध्यान से समझ ली और जो मैं कहना चाहता हूँ उसको आप अंडरस्टैंड कर गए, तो आपका 80 से 90% तक आप पशु लेने में कभी मार नहीं खाओगे, ठीक है ना। तो आप आज की वीडियो को पूरा देखें, मैं आपको बहुत सारी जानकारी दूंगा, लेकिन वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है। चलो किसान वीरों, शुरू करते हैं। और जो किसान वीर हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। उसके पास जो घंटी होती है उसको भी दबा दें। किसान वीरों, हम पशु जब खरीदते हैं उसको हम 2-3 तरीक़ों से खरीदते हैं। एक तो हम किसी व्यापारी से खरीदते हैं, या दूसरा नंबर हम किसी मंडी में जाके खरीदते हैं, या सीधा हम किसी किसान वीर पे जाके, किसी पशुपालक वीर के पास जाके उससे खरीदते हैं। सबसे सेफ़ तरीका तो पशुपालक वीर से आप जाके खरीदेंगे तो सबसे सेफ़ तो वही है। लेकिन जो अगले हैं, अगर आपको मंडी से ख़रीदना है और व्यापारी से ख़रीदना है, तो इसके लिए हमें सबसे ज़्यादा कहीं ठगा जाता है व्यापारियों के द्वारा। उसके मैं आपको बताऊंगा कि वो हमें कैसे ठगते हैं, ये सबसे पहले क्लियर होना ज़रूरी है। और उसके बाद हम बात करेंगे कि आप क्या क्या सावधानियां रखें पशु खरीदते समय। किसान वीरों, जब पशुओं को तैयार करके खड़ा करते हैं व्यापारी, उनको नहलाते हैं, उनको तेल लगाते हैं। अगर उनकी आंखें पीली हैं तो उनके अंदर सुरमा डाल दिया जाता है, ताकि उनकी आंखें रेडिश लगें और वो चुस्त लगें, और ऐसे ना लगे कि वो बीमार पशु हैं। अगर उनको चुस्त दुरुस्त दिखाने के लिए व्यापारी कई बार ऐसा भी करते हैं, उनके हाथ में ऐसे छल्ले डाले होते हैं जो कि बहुत नुकीले होते हैं। वह पशु को ऐसे थेपी देते हैं जिससे कि पशु चुस्त दिखता है, कि आप देखते हैं पशु काफ़ी अच्छा है। और कहीं तो बहुत गलत काम भी करते हैं पशुओं के साथ, उनके पीछे मिर्ची वगैरह भी लगा देते हैं, उसका पाउडर वगैरह भी लगा देते हैं, जिससे कि पशु बहुत चुस्त लगता है। इसका आप किसान वीरों, एक आम काम जो कि व्यापारियों द्वारा आम किया जाने लगा है कि वो पशुओं को 3-4 दिन पहले खरीद लेते हैं, जिससे कि पशु को वो खूब सारा दलिया खिलाते हैं और लेटी बड़ेवे, यानी कि उसको ऐसा तगड़ा कर देते हैं ज़्यादा खिला खिला के। पशु भी लालच में बहुत खाता है, और जिस दिन पशु को मंडी में ले जाना होता है तो उस दिन उसको खूब सारा पानी पिला देते हैं, जिससे कि वो तगड़ा लगता है। और एक बात और देखते हैं हम, आम हो गई है जो 2 जोते का, यानी कि सुबह शाम का या रात या सुबह का दूध रोक के पशु की, जिससे कि ल्योटी बहुत बड़ी लगती है और ऐसे लगता है कि पशु बहुत हैवी है, और खाने में भी लगता है ऐसे भी, उसका पेट से भी हैवी लगता है और ल्योटी से भी हैवी लगता है, जिससे कि लोग होते हैं वो भाग के जाते हैं कि पशु बहुत कमाल का है और बहुत सारे खूब पैसे भी लगाते हैं उस पर। लेकिन आप इसके चक्कर में ना आए, आप ध्यान से निरीक्षण करें कि पशु को ऐसा कुछ दिखावे वाली चीज़ तो नहीं है, उसका एक्चुअल दूध पता करें। फिर वो आप एक ही तरीका है, सबसे अच्छा तरीका है कि आप पशु को 2 से 3 जोते, यानी कि 2 से 3 टाइम आप कोशिश करें कि आप उसकी धार निकाल के खुद अपने आंखों के सामने देख लें। मंडी में ये व्यवस्था नहीं होती, आप खुद से डिसीजन लेना होता है कि ये पशु कितना फेक है और कितना रियल है, ठीक है ना। तो आप इस बात का ध्यान रखें। किसान वीरों, 1-2 तरीके से और भी व्यापारी ठगते हैं कि वो झूठा गाभिन बता देते हैं, भी हमारा पशु गाभिन है, आप इसको 4 महीने का गाभिन है, 3 महीने का गाभिन है, या 21 दिन का भी गाभिन बता देते हैं। तो अगर किसान वीरों 45 दिन से ऊपर है पशु गाभिन, तो आप उसको साथ के साथ चेक करा के लें, ऐसे किसी के कहने पर मत लें। किसान वीरों, कई बार व्यापारी भाई ऐसा भी करते हैं कि वो जब दूसरी गाय भैंस का जो बछड़ा होता है उसको दूसरी जो पुरानी हो चुकी है उस भैंस गाय के साथ लगा के बेच देते हैं। इसका पता करने का एक सिंपल सा तरीका बस यही है, जब उसका दूध निकाल के देखें, उसमें आप गाढ़ापन देखें भी कितना गाढ़ापन है, ठीक है ना। अगर पशु ताज़ा ब्यात का है ना तो उसका दूध हमेशा पतला होता है, तो आप इस बात का ध्यान रखें। किसान वीरों, कई व्यापारी वीरों के द्वारा ऐसा भी किया जाता है कि वो नस्ल के नाम पे ठगते हैं आपको। आप इनकी ठगी से बचें। वो ऐसे दिखाते हैं कि मैं आपको मुर्रा की पहचान बताता हूँ। मुर्रा के सींग होते हैं वो जो मुड़े हुए होते हैं, और वो सारी जेड ब्लैक, बिल्कुल ही टोटली पूरी ब्लैक होती है, और सिर्फ उसकी पूंछ होती है वो 4 से 6 इंच तक सफ़ेद होनी चाहिए बस, और उसकी चमड़ी भी मोटी होती है, ठीक है ना। आप इसका ध्यान रखें। अगर उसको कई बार ऐसे भी करते हैं व्यापारी,
उसको कोई सा थोड़ा बहुत ब्लैक है ना, उसके माथे पे थोड़ा बहुत फूल वगैरह है वाइट, उसको कलर वगैरह करा देते हैं। तो आप इन चीज़ों से बच। किसान वीरों, जो गायों का दूध होता है उसमें भी एक प्रकार से ऐसी ठगी करते हैं गायों में कि जो पुरानी गायें हो जाती हैं, जो गाभिन नहीं होती हैं, उनका टीके आते हैं, आजकल ऐसे टीके आ चुके हैं, उनका दूध लगाते हैं, उनके हार्मोन्स दिमागी तौर पे जिंदा कर देते हैं, जिससे कि उनकी ल्योटी का साइज दोबारा बड़ा हो जाता है और उसका जो दूध होता है वो भी उतने पीक पॉइंट तक चला जाता है, जिससे कि बिल्कुल लगता है कि पशु बिल्कुल ताजी सुई हुई गाय है। किसान वीरों, इससे कैसे बचा जा सकता है? इसकी जांच तो केवल डॉक्टर, जो वेटरनरी डॉक्टर होते हैं वही कर सकते हैं, वही बता सकते हैं। इसका आम किसान के बस की बात नहीं। किसान वीरों, आप सिर्फ एक बात का ध्यान रखें कि गाय के साथ बछड़ा होना चाहिए। जो भी बछड़ा वगैरह है वो होना बहुत जरूरी है, तभी बछड़ा होगा तभी हम उसके ये पता लग सकता है कि वो ताजी है, अदरवाइज तो बहुत मुश्किल है। आप डॉक्टर ही बता। किसान वीरों, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है जब पशुपालक वीर कोई पशु बेचने जाता है व्यापारी को, उसको भी बड़े स्टाइल में ठगते हैं। ये इसके ठगने का स्टाइल कुछ ऐसा है कि पशुपालक के पास जाएंगे, उसको रेट पूछेंगे कितना, रेट बोल दिया मैं तो 50,000 में दूंगा। उनकी टीम होती है, एक टीम का एक बंदा जाएगा, भाई हम तो 30,000 दे सकते हैं, ठीक है। दूसरा बंदा आएगा वो 35,000 तक बोलेगा, वो तीसरा आएगा बस वो 37-29 तक बोलेगा, ठीक है ना। इतने में ये होता है कि जो किसान वीर होता है वो भी अपना नीचे आता है, ऐसे उसको ऐसे टीम बना के ठगते हैं। और ये बिल्कुल कंट्रोल में, और ये बहुत कंट्रोल में रखते हैं कि कोई भी बंदा उनको रेट उस लेवल से ज़्यादा ना दे। क्यों ना दे? क्योंकि उन्होंने अपनी कमीशन सेट कर रखी है कि उसमें उसकी हमें जो गाय भैंस है वो 40 में लेनी है और उसमें से 10,000 कमाने हैं। जानवरों, मैं अब बात करना चाहूँगा कि आपको पशु खरीदते समय कौन सी बातें ध्यान में रखनी चाहिए। इन बातों को आप सबसे ज़्यादा महत्व दें, आप इनको ध्यान से समझ लें। सबसे नंबर 1 पर कोई चीज़ आती है वो ल्योटी होती है, वो चांद के आकार की होनी चाहिए और उसमें कोई भी वल्योटी में बल वगैरह नहीं होना चाहिए। आप तीनों तरफ से देखें कि उसमें कोई साइड ऊपर नीचे तो नहीं है, इस बात का आप खास ध्यान रखें। कोशिश करें किसान वीरों, आप उस भैंस गाय की 2 से 3 समय तक धार निकाल के देखें, ताकि आप उसका पूरा आइडिया ले सकें। जो उसकी धार वाली जो मिल्क वाइन होती है, जो धार वाली वो होती है, नस होती है, उसको दबा के देखें कि कोई छर्रा वगैरह तो नहीं है, यानी कि दूध फैल तो नहीं रहा है। और धार मोटी होनी चाहिए, थन थोड़े पोले हों तो बहुत अच्छा है। अगर आप जो थन होते हैं उनके अंदर किसी भी प्रकार की गांठ वगैरह नहीं होनी चाहिए, वड़ वगैरह नहीं होने चाहिए। ये जो पिछले थन है वो थोड़े से बड़े हो सकते हैं, लेकिन चारों थनों को देखें, उनकी एक समान आकार है, एक समान दूध आ रहा है कि नहीं आ रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि एक थन मरा हुआ है। थनों, ल्योटी, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है भैंस लेते समय। आप इस चीज़ का पूरा ध्यान इसी चीज़ पे फोकस रखें। उसके सींग की तरफ मत देखी जाने कि हमारी तो मुर्रा है जी, ये है वो है, उसका ध्यान आप लें, वो सेकेंडरी चीज़ है। लेकिन फर्स्ट चीज़ जो है वो है उसकी पशु की ल्योटी और उसके थन और उसका जो दूध निकल रहा है वो, उस पर आपका पूरा ध्यान होना चाहिए। मैं इसकी प्रैक्टिकली वीडियो भी बनाऊंगा, हम जब आगे पशु लेने जाएंगे तो उसकी बिल्कुल प्रैक्टिकली वीडियो भी आएंगी। फिर जब पशु दूध उसका आप निकाल रहे हैं, अगर पशु उत्तेजित हो रहा है और लात वगैरह मार रहा है तो आप ऐसे पशु को इग्नोर करें, कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि हमेशा पशु शांत स्वभाव का होना चाहिए। इस पे आप, क्योंकि आप पशु खरीद रहे हैं, आपके पास ऑप्शन की कोई कमी नहीं है। मंडी से जा सकते हैं, डेयरी से, कहीं से और से लेके आ सकते हैं, ठीक है ना। आप इस बात का ध्यान रखें कि आप जल्दबाजी कभी ना करें, पशु खरीदते समय जल्दबाजी कभी भी ना करें। तो एक चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखें, जब भी आप पशु लें उसको देखें कि वो जुगाड़ी कर रहा है कि नहीं है। जुगाड़ी करने का ये होता है कि पशु स्वस्थ है बिल्कुल, वो अपना जो मस्त चाल होती है उसकी जुगाड़ी करने की रीति, उसको आप जरूर ध्यान दें कि ये पशु जुगाड़ी कर रहा है या नहीं कर रहा। वीरों, एक पशु की आप एक चीज़ का और ध्यान रखें, जो उसके खुर होते हैं वो एक समान घिसे हुए होने चाहिए और उसको चलाकर देखें कि उसके जो अगले पाँव हैं, पिछले पाँव वहीं पर आ रहे हैं, यानी कि उसकी चाल सीधी है, कहीं उसकी टांग वगैरह में कोई फ्रैक्चर तो नहीं है। इसका भी छोटी छोटी चीज़ें बताई हैं, अगर आप इनका ध्यान करेंगे तो आप कभी भी आपके साथ ठगी नहीं होगी। तो आप इसी बात पे वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी है और आपको आगे किस प्रकार की वीडियो चाहिए, क्योंकि हमारा आज दूसरा पार्ट कंप्लीट हो चुका है। डेयरी फार्मिंग से रिलेटेड पार्ट्स की बहुत अच्छे आ रहे हैं, मैंने बहुत कुछ सोच के रखा है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। किसान वीरों ने घंटी होती है उसको नहीं दबाया, उसको दबा लें,
ताकि हमारी सारी वीडियो आपको सबसे पहले मिले। आपका बहुत सारा प्यार देने के लिए शुक्रिया, थैंक यू। इसको मैं जुबान से बयान नहीं कर सकता हूँ, बस आप ऐसे ही प्यार देते रहे, हम आगे बढ़ते रहेंगे और हर किसान वीर मजबूत होगा और हमारा देश भी मजबूत होगा। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में।